हेलो दोस्तों, ए टू जेड अनबॉक्सिंग रिव्यू एंड लाइफ स्टाइल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे गोदरेज कंपनी का फैब लिक्विड डिटर्जेंट है, जो कि मैं टॉप मॉडल वॉशिंग मशीन के लिए मंगाया। ये 2 किलो का आज डिलीवर हुआ है और मार्केट से बेहद कम कीमत में मुझे ये मिला है। 250 रुपये इसका एमआरपी है, जो कि इससे भी कम कीमत में मिला है। अमेजन से ऑर्डर किया, आप देख सकते हैं जाकर। तो ये है दोस्तों गोदरेज फैब लिक्विड डिटर्जेंट। इसको खोल कर देखते हैं। नीले रंगों का इसके अंदर से होता है। ये इसका कैप है। कैप यूज़ करने के बाद डिटर्जेंट कुछ दिखने में ऐसा नीले रंगों का लगता है। तो आप इसे मंगवा सकते हैं। सर्फ एक्सेल और भी बहुत सारे ब्रांड हैं, लेकिन उन ब्रांडों से ये काफ़ी सस्ता ब्रांड है। और सस्ता के अलावा काफ़ी इसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है। कपड़े की सफाई अच्छी हो जाती है। सफाई करने के बाद उसमें गंध भी खूब, काफ़ी अच्छे सुगंध भी हो जाते हैं। तो मैं ये लगभग मेरा तीसरा पैकेट है। कभी 2 केजी का मंगवाता हूँ, कभी 4 केजी का, अलग अलग जैसा ऑफर जो सस्ता मिल रहा है। तो आप यूज़ कर सकते हैं, यूज़ करने लायक है। बड़ा पैकेट जब आप लेंगे तो इसमें टांगने के लिए एक अलग से जगह बना हुआ होता है। तो गौर से देखिए, देख सकते हैं गोदरेज फैब लिक्विड डिटर्जेंट, टफ ऑन स्टेन, फास्ट डिजोल्विंग, फुल ऑफ फ्रेगनेंस, आसानी से घुल जाता है, अच्छा खुशबू है। यहाँ लिखा हुआ ये मॉडल भी बना हुआ है। टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के लिए है। 60 ml आप यूज़ कर सकते हैं अगर 8 से 10 कपड़े हैं तो। बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।